कैसे हैं? आपका स्वागत है। मैं ना कोरोना की उपाय मैं बताऊंगी। ये है गिलोय रस है ना, आप इसको पिएंगे तो आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी। ये है महासुदर्शन, आप इसको पिएंगे तो है ना आपकी खांसी बुखार जो भी है वो है ना चली जाएगी। ये है सीतोपलादी, आप है ना इसको चाट के साथ मिलाकर खाइए तो है ना आपकी सर्दी खांसी जो भी है वो चली जाएगी। आपको जुकाम है तो है ना आप ये सुबह शाम गोली खाइए और फिर आपकी सर्दी चली जाएगी। ये है ट्रिकट्टू, आप है ना इसको आपको बहुत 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 ज्यादा खांसी है तो आप है ना ये सुबह और शाम ट्रिकट्टू खाइए शहद के साथ मिलाकर और फिर आपकी खांसी चली जाएगी। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो सपोर्ट कीजिए और सबको शेयर कीजिए और है ना जो रेड घंटी है उसको आप दबाकर क्लिक कीजिए और फिर हमारा वीडियो आ जाएगा। तब तक के लिए बाय।